Hello students, welcome to EduExcel, the e-learning platform. I am Yamshi Arif, going to teach you biology for NEET. So in the previous videos, we have discussed about cell cycle, cell division. We were discussing about meiosis 1. We have discussed meiosis 1 in detail. So if you have not watched that video, please watch that firstly and then come to meiosis 2. So what is meiosis 2? Basically, after meiosis 1, there is a short period known as interkinesis, and then meiosis 2 occurs. So what do happen in meiosis 2 is basically it's similar to mitosis. यहाँ पे क्या है, नाउ देयर विल बी सेपरेशन ऑफ क्रोमेटिड्स. नाउ क्रोमेटिड विल सेपरेट. तो हाउ दिस हैपेंस, नाउ वी विल सी दिस इन दिस पर्टिकुलर स्लाइड. So as we I have told you earlier that basically there is a short phase between meiosis 1 and meiosis 2 that is known as interkinesis. So we will discuss it again. This is basically a stage between two meiotic event is known as interkinesis. And what do happen here is that here is no division or no replication of DNA, just chromosomes prepare themselves to enter into meiosis 2 stage. And this meiosis 2 is similar to mitosis. Fine. Obviously, after interkinesis, prophase 2 will occur. So, एक बार हम और देख लेते हैं कि कैसे ये होता है. सो व्हाट हैपेंस हियर इज दैट फर्स्टली वी हैव डिस्कस्ड दैट मियोसिस वन इन मिडिल देयर इज अ स्टेज व्हिच इज नोन एज इंटर काइनेसिस. Then there is meiosis 2. Meiosis 1 have prophase 1, metaphase 1, anaphase 1, and telophase 1. After telophase 1, this middle stage we can say, or the gap between two meiotic event is known as interkinesis. Then after interkinesis there is prophase 2, because we are discussing here meiosis 2. So meiosis 2 will have prophase 2, then metaphase 2 or second, anaphase 2 or second, and telophase second. Then after telophase there will be cytokinesis. Now the end event, as we have discussed earlier in previous video in very much detail, so I am just giving a brief that what happened. Prophase 1 have lactotene, zygotene, pecitine, diplotene and dikinesis. So basically there is crossing over. Firstly in lactotene chromosomes will appear under visible microscope, and in zygotene synapses or synoptinimal complex will occur. In pecitine there will be crossing over. In diplotene there will be dissolution of synoptinimal complex, and there will be a formation of chiasma. However, at the end of dikinesis there will be terminalization, and homologous chromosomes will separate themselves. At metaphase stage, as you all know, that the homologous chromosomes will arrange themselves on equatorial plate. At anaphase there would be separation of whole homologous chromosomes, and at telophase obviously cell will get divided into two. So what will occur, the end product of telophase 2 is basically two cells two
cells having this sort of chromatin material. What do happen at the end of telophase 1 is that these chromosomes will decondense and again tangling will occur and chromatin fiber will form. At interkinesis, now these chromatins will prepare themselves to enter into prophase 2. So what happened at prophase 2 is basically, as I have told you earlier, this meiosis 2 is similar to what? This meiosis 2 is similar to mitosis. So yahan kya hoga, prophase 1 pe again these particular chromatins will start will decondense themselves, will become compact, detangling will occur. Same events as that happened in mitosis, here also same events will happen. Okay, so what happened here is that these particular, only I'm taking one cell, okay? So what will happen? This particular chromosome will get compact and now at this metaphasic stage there will be more condensation and now what happened, this condensed chromosome will segregate at anaphase stage, and at telophase stage again four cell will be formed. So how this will happen we will study it in detail. So same events ho rahe hain prophase mein, wahi dobara condensation ho raha hai, detangling ho rahi hai. Metaphase mein again ye jo chromatins hai ye fir apne aap ko arrange kar rahe hain equatorial plate pe. Then at anaphase again wo segregate ho raha hai aur telophase pe kya hai fir se chromatin ban raha hai. Same stage hai jaise ki we have observed in mitosis. So basically meiosis 1, prophase 2, at the end of meiosis 1, karyokinesis may be followed by cytokinesis. अब यहाँ पे इन्होंने ये दे रखा है कि या तो क्या होगा कि obviously जैसे अभी हमने देखा कि karyokinesis हुई और cytokinesis हो गई, यानी कि दो cells form हो गई और cytokinesis takes after meiosis 2, या फिर क्या होगा कि पूरी जो सेल्स बनेंगी वो कब बनेंगी, यानी साइटोकाइनेसिस कब होगी, बिल्कुल एंड में होगी मियोसिस टू के. यानी दोनों कंडीशंस हो सकती हैं, जैसे कि फौरन ही दो सेल बन जाए या फिर क्या हो ये जो दो सेल बने ये आफ्टर मियोसिस टू या कंप्लीशन या एट द एंड ऑफ मियोसिस टू हो. एज अ रिजल्ट ऑब्वियसली क्या होगा, जब दो सेल्स, अब जैसे फॉर एग्जाम्पल एक से हमने कितनी बनाई, एक से हमने कितनी बनाई थी, दो, मियोसिस वन के एंड में. अब दो से कितनी बनी, फिर दो चार बनी, तो इसको हम बोलते हैं टेट्राड. यानी हमें यहाँ ये पता चला कि मियोसिस के एंड में वी विल गेट फोर डॉटर सेल्स या टेट्राड बनेगा डॉटर सेल्स का. हाउ एवर माइटोसिस में, क्योंकि एक ही माइटोसिस होगा तो वहां पे सिर्फ और सिर्फ टू सेल्स बनेंगे. फाइन, नाउ meiosis 2, as I had told you earlier, resembles normal mitosis. It will it would be exactly like mitosis. So several times question could be asked in NEET or other examinations that meiosis 2 is exactly like, or mitosis resembles what? So it resembles meiosis 2. However, meiosis 1 is absolutely different. There we have seen several major events taking place in prophase 1, such as there is crossing over, synoptonymal complex formation, dissolution. So meiosis 1 is entirely different. And secondly, in meiosis 1, basically there is from haploid, or there is reduction in chromosome number. So meiosis 1 is entirely different from mitosis. However, meiosis 2 is similar to, or meiosis 2 resembles mitosis. So again, as I have told you earlier, that in prophase 2, again these chromosomes become compact, or these will get condensed, as it is shown in this particular figure, that these chromosomes which have basically which are crossed over chromosomes now will get condensed, and there will be and you have to keep this in mind.
Just it's one important point which you should note, as it can be asked in NEET, that it interkinases. There is no division of DNA or no replication of DNA, but centriole will get replicated. ये याद रखना कि इंटरकाइनेसिस में, ओके इट्स फाइन कि डीएनए का रेप्लिकेशन नहीं हो रहा है, बट क्या है, सेंट्रियोल का रेप्लिकेशन होगा. ये चीज याद रखना, इट कैन बी आस्क्ड. ओके नाउ अनदर इम्पॉर्टेंट पॉइंट इज दैट आफ्टर प्रोफेज टू, ऑब्वियसली यू नो दैट सेकेंड स्टेज इज मेटाफेज टू. Now what will happen? Chromosome will again become more and more and more condensed. Now this type of structure will be formed. क्या होगा कि chromosome now will arrange themselves on equator. क्या है यहाँ पे, इक्वेटर पे इन्होंने अरेंज कर लिया है अपने आप को. एंड एज यू कैन सी दैट दीज सेंट्रियोल्स विल फॉर्म एस्ट्राट एंड स्पिंडल फाइबर्स विल गेट अटैच टू सेंट्रोमियर और काइनेटोकोर. नाउ अब क्या होगा, जब काइनेटोकोर पे आ गए तो ऑब्वियसली काइनेटोकोर पे स्पिंडल फाइबर इसीलिए अटैच हो रहा है जिससे कि वो दो उसमें सेग्रीगेट हो जाए या दो पार्ट में सेपरेट हो जाए. यू नो दैट दिस सेपरेशन विल यील्ड्स और दिस सेपरेशन विल अकर एट एनाफेज. तो हुआ क्या कि बेसिकली मैं पहले भी बता चुकी हूँ, फिर से मैं एक बार बता देती हूँ जस्ट फॉर अ ब्रीफ रिविजन. ये हमारी सेल थी, इसमें क्या था, ये इस तरीके से क्रोमोसोम्स, प्रोफेज टू में दिखने लगे. फाइन, अब क्या हुआ उसके बाद, नेक्स्ट जो स्टेज आई दैट इज मेटाफेज. कुछ इस तरीके से क्रोमोसोम आ गए इक्वेटर पे, मेटाफेजिक प्लेट फॉर्म हो गई. नाउ व्हाट विल हैपन, यहां से काइनेटोकोर पे स्पिंडल फाइबर्स आके अटैच हो गए. अब क्या होगा, स्पिंडल फाइबर्स अटैच होने का मकसद ही ये है कि ये दो डिफरेंट पार्ट में डिवाइड हो जाए. अच्छा, और एक चीज याद रखनी है कि ऐसी दो सेल बनी है तो दो जगह ये इवेंट्स हो रहे होंगे. अब क्या होगा, ये हमारा हो गया एनाफेज टू. ऑब्वियसली नेक्स्ट स्टेज विल बी टीलोफेज. टीलोफेज में सिंपल क्या होगा, इस तरीके से ये क्रोमेटिन जो है अपियर होने लगेंगे. तो सिंपल, जैसे हमने माइटोसिस में पढ़ा था, एग्जैक्टली सेम थिंग विल हैपन. बस क्या है, यहाँ पे दो सेल्स में होगा साइमल्टेनियसली, क्योंकि मियोसिस वन के जो एंड प्रोडक्ट थे दोज आर टू सेल्स, दो सेल्स होंगी. तो ऐसे करके ये ऑब्वियसली साइटोकाइनेसिस होगा, तो ये चार सेल्स बन जाएंगी. चलिए नाउ आफ्टर मेटाफेज टू वी हैव एनाफेज टू. एनाफेज बींग विद द साइमल्टेनियस स्प्लिटिंग ऑफ सेंट्रोमियर ऑफ ईच क्रोमोसोम, दिस हेल्प देम टू मूव टूवर्ड्स पोल्स ऑफ द सेल. ऑब्वियसली आई हैव टोल्ड यू अर्लियर दैट काइनेटोकोर पे अटैच होंगे स्पिंडल्स, ऑब्वियसली दे हेल्प इन मूविंग ऑफ क्रोमोसोम और मूविंग ऑफ क्रोमेटिड्स टू अपोजिट पोल. क्रोमेटिड जो है वो अपोजिट पोल पे किसी की हेल्प से मूव कर रहा है, वाया द हेल्प ऑफ स्पिंडल फाइबर्स, एज यू कैन सी इन दिस
पर्टिकुलर इमेज दैट दो सेल क्यों दिखाई है यू ऑल नो, क्योंकि दो सेल्स बनी थी मियोसिस वन के एंड में, तो दोनों के क्रोमोसोम्स क्रोमेटिड्स क्या है अपोजिट पोल्स पे मूव कर रहे हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट जो स्टेज होगी दैट नेक्स्ट स्टेज विल बी टीलोफेज, दिस इज द लास्ट फेज ऑफ मियोसिस। मियोसिस का जो एंड फेज है या लास्ट फेज है वो क्या है, दैट इज टीलोफेज। एंड इन टीलोफेज बेसिकली व्हाट हैपेंस, साइटोकाइनेसिस होगा। एज आई हैव टोल्ड यू अर्लियर, साइटोकाइनेसिस क्या है, डिवीजन ऑफ साइटोप्लाज्म, क्योंकि कैरियोकाइनेसिस तो हो गया, आफ्टर कैरियोकाइनेसिस अब क्या होना है साइटोकाइनेसिस। और साइट अब जैसे ये टीलोफेज टू ये है, टीलोफेज टू है, अब ये एक सेल का ये एक सेल को ऑब्वियसली यहाँ पे क्या होगा, ये एक सेल बनेगी, फिर ये दूसरी बनेगी साइटोकाइनेसिस के बाद, ये तीसरी बनेगी और ये चौथी बनेगी, तो इस इसको हम कहते हैं टेट्राड ऑफ सेल्स बनेंगे। और ये जो टेट्राड होगा ये हैप्लॉइड होगा, प्लीज रिमेम्बर दिस थिंग कि ये हैप्लॉइड होगा, यहाँ यानी यहाँ पे क्रोमोसोम नंबर्स जो होंगे रिड्यूस होंगे। फॉर एग्जाम्पल ह्यूमन बींग्स हैव डिप्लॉइड सेट यानी कि 46 क्रोमोसोम्स हैं इन टोटल, सो यहाँ पे क्या होगा, ईच सेल विल हैव ओनली 23 क्रोमोसोम्स। और ऐसी सेल्स कौन सी होती हैं, ये होती हैं गैमीट्स में, यानी ये गैमीट वाली ये सेक्स सेल्स जो होती हैं बेसिकली वो जो है हैप्लॉइड होती हैं। फाइन, नाउ एज यू कैन सी इन दिस पर्टिकुलर पिक्चर, दिस इज फ्रॉम एनसीईआरटी, सो यू कैन क्लियरली सी दैट एट प्रोफेज वन व्हाट हैपेंड, एट प्रोफेज वन basically these chromosomes will get entangled and there will be crossing over, this is prophase 1, okay, these this will get entangled and what will happen, crossing over will occur, finally at metaphase 1 the homologous chromosomes will arrange themselves one over another, stacked one over another. At anaphase 1 what will happen, these whole chromosomes one will move towards poles. For example, this is chromosome 1 and this is also chromosome 1. Now at opposite poles there will be chromosome 1 and another at another pole there would be another homologous chromosome 1. Fine. तो इससे क्या होगा, इसी से तो क्या कहते हैं अलग अलग से, यानी यहाँ से ही तो बेसिकली वो हैप्लॉइड बनेगा। अगर हैप्लॉइड कैसे बनेगा, क्योंकि दोनों सेल्स में इक्वल जाने हैं क्रोमोजोम, ठीक है। अब यहाँ पे टीलोफेज वन में क्या हुआ, एंड तक इन क्रोमोसोम्स ने अपने आप को इस तरीके से अरेंज कर लिया। अब इसके बाद बीच में जो स्टेज होगी वो इंटरकाइनेसिस होगी, वहाँ पे डीएनए का रेप्लिकेशन नहीं होगा, जस्ट वहाँ पे क्या होगा, सेंट्रियोल का डुप्लीकेशन होगा, या सेंट्रियोल जो है वो डिवाइड करेगा इंटू टू। नाउ आफ्टर टीलोफेज वन देयर विल बी इंटरकाइनेसिस एंड आफ्टर इंटरकाइनेसिस देयर इज प्रोफेज टू। अगेन प्रोफेज टू में वी आर टेकिंग इन टू अकाउंट टू सेल्स बिकॉज एंड प्रोडक्ट ऑफ मियोसिस वन इज आर टू सेल्स। सो वॉट विल हैपन एट प्रोफेज टू इज बेसिकली क्रोमोजोम विल बिकम मोर कॉम्पैक्ट एंड देयर विल बी we can say that there will be detangling and more condensation of chromosomes. And at metaphase what will occur, at metaphase obviously these chromosomes will arrange themselves at equatorial plate. After metaphase 2 now there will be anaphase 2, obviously at anaphase 2 these chromatids will move towards opposite poles. And now at telophase obviously there will be a formation of pore cells. Telophase 2 is for after telophase 2 there will be cytokinesis and pore cells will be formed. Obviously pore cells ko hum kya naam denge, pore cells ko hum naam denge tetrad. Aur do ko kya naam dete hain, hum do ko naam dete hain dyad. To question aa jata hai ki meiosis 2 mein kitni cells bani, obviously pore cells bani. प्लॉइडी कैसी थी, प्लॉइडी हैप्लॉइड हो जाएंगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कुड बी आस्क्ड के क्रॉस ओवर क्रोमोसोम होगी, ऑब्वियसली क्रॉसिंग ओवर होगी क्योंकि वेरिएशन जो है वो मियोसिस की वजह से ही पॉसिबल है। और मियोसिस होता कहाँ पे, मोस्टली जो सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिनमें गैमीट्स बनते हैं उसमें मियोसिस विल टेक्स प्लेस। सो दिस इज एंड ऑफ मियोसिस 2 एंड वी हैव डिस्कस्ड इन डिटेल ऑल
mitosis. Then we have discussed cytokinesis. We have discussed in detail how cytokinesis in plants is different from animals. We have discussed what is meiosis. Then we have discussed meiosis one. And ultimately, we have finalized the topic by discussing meiosis two. So basically, I have told this in the very first slide when we were discussing about meiosis, that what are the significance of meiosis, yani ki क्या इम्पोर्टेंस है मियोसिस की. यू ऑल नो दैट वी सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिजम्स वी कंप्लीटली डिपेंड ऑन मियोसिस. व्हाई वी कंप्लीटली डिपेंड ऑन मियोसिस, यू नो कि हमारा प्लॉइडी लेवल, ह्यूमन बींग्स का प्लॉइडी लेवल 46 है. तो अगर हमारे पास हैप्लॉइड सेल नहीं आएगी तो वो जो प्लॉइडी लेवल है वो तो इंक्रीज करता चला जाएगा और लाइफ पॉसिबल ही नहीं है. पता नहीं मिलियंस में हमारा प्लॉइडी लेवल हो जाता अगर हैप्लॉइड कंडीशन ना आती सेल्स में. और ये हैप्लॉइड कंडीशन किसकी वजह से आ रही है, यू नो दैट दिस हैप्लॉइड कंडीशन इज ओनली एंड ओनली बिकॉज ऑफ दिस मियोसिस. सेकेंडली इम्पोर्टेंस, व्हाट इज द इम्पोर्टेंस, व्हाट इज द सिग्निफिकेंस ऑफ मियोसिस. मियोसिस बेसिकली कॉज क्रॉसिंग ओवर एंड और रिकॉम्बिनेशन. एंड व्हाट दिस क्रॉसिंग ओवर एंड रिकॉम्बिनेशन इज, और व्हाट इज द प्रोडक्ट ऑफ दिस क्रॉसिंग ओवर इज वेरिएशन. एंड यू ऑल नो दैट वेरिएशन इज वेरी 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 मच इम्पोर्टेंट फॉर इवोल्यूशन ऑफ एनी स्पेशीज. अगर वेरिएशन नहीं होगा, इवोल्यूशन नहीं होगा, वो पर्टिकुलर स्पेशीज नहीं सर्वाइव कर पाएगी. Obviously, you all have heard about survival of the fittest, ये natural selection किस पे depend कर रहा है ये सब चीज. This all is completely depending on variations. Variations होंगे तो क्या कहते हैं, organism जो है वो survive कर पाएगा. Fine. So, for example, कंजर्वेशन ऑफ क्रोमोसोम नंबर ऑफ ईच स्पेशीज सेक्सुअली, यानी वही चीज जो मैंने अभी बताई, यानी कि कंजर्व कर रहा है ये क्रोमोसोम नंबर को. अगर 46 क्रोमोसोम एक ऑर्गेनिज्म में, उसका प्लॉइडी लेवल 46 है 2n, तो ये उसको कंजर्व कर रहा है. कैसे कंजर्व कर रहा है भाई, गैमीट्स को एन बना के, ये गैमीट्स का प्लॉइडी नंबर हाफ करके, गैमीट्स का प्लॉइडी नंबर रिड्यूस करके. क्रोमोसोम नंबर इज रिड्यूस्ड फ्रॉम 2n टू n. ऑब्वियसली अगर हम ह्यूमन बींग्स की बात करें तो स्पर्म ले लें या मेल गैमेट ले लें, या हम एग ले लें या फीमेल गैमेट ले लें, ऑब्वियसली इट विल हैव एन क्रोमोसोम नंबर और इट विल हैव ओनली 23 क्रोमोसोम्स. देयर विल बी नो नो पेयर ऑफ क्रोमोसोम. नाउ व्हेन दिस स्पर्म एंड एग सेल यूनाइट, नाउ दे विल गिव 46 क्रोमोसोम्स अगेन. फिर से मैं एक बार बता देती हूँ, स्पर्म है, एग है, एन एन क्रोमोसोम है. एन किसकी वजह से हुए, हैप्लॉइडी कंडीशन किसकी वजह से हुई, यू ऑल नो मियोसिस की वजह से हुई. अब क्या हुआ, यहाँ पे ये दोनों फ्यूज करे, इन्होंने जायगोट बनाया जो कि 2n तक, और क्रोमोसोम कितने थे उसमें, 46 क्रोमोसोम थे. तो यानी ये कंजर्व कर रहा है क्रोमोसोम के. अगर कोई ऑर्गेनिज्म में 46 क्रोमोसोम है डिप्लॉयड कंडीशन में, तो 46 ही रहे. फाइन. नेक्स्ट, अगेन आई हैव टोल्ड यू दैट बेसिकली दिस इंक्रीजेस द जेनेटिक वेरिएबिलिटी. जेनेटिक वेरिएबिलिटी क्या है, जेनेटिक वेरिएशंस है. एंड दीज जेनेटिक वेरिएशंस आर इंक्रीज्ड इन पॉपुलेशन जस्ट बिकॉज ऑफ मियोसिस, यानी मियोसिस की ही वजह से. क्योंकि नाउ यू नो दिस थिंग वेरी वेल कि क्रॉसिंग ओवर हो रहा है, क्रॉसिंग ओवर की वजह से जीन्स का एक्सचेंज हो रहा था, तो जीन्स के एक्सचेंज की वजह से ही वेरिएशन आए. तो कहाँ हुई ये सब चीज, माइटोसिस में तो हमने नहीं देखा ऐसा कुछ कि माइटोसिस में क्रॉसिंग ओवर हुआ या एक्सचेंज हुआ जेनेटिक मटेरियल का. वो तो डॉटर सेल जो है वहाँ पे सिमिलर थी पेरेंट सेल से, यहाँ पे जो है जेनेटिक वेरिएशन आया मियोसिस की वजह से. तो वो यू ऑल नो कि अगर कोई पूछे कि जेनेटिक वेरिएशन कहाँ आया, यू ऑल नो कि क्रॉसिंग ओवर हुई थी, रिकॉम्बिनेंट्स बने थे, तो वहाँ पे इस वजह से आया. नाउ नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, जेनेटिक रिकॉम्बिनेंट रिजल्ट्स इन वेरिएशंस दैट आर वेरी इम्पॉर्टेंट फॉर द प्रोसेस ऑफ इवोल्यूशन. एज आई हैव टोल्ड यू अर्लियर कि सेक्सुअली देखो क्या आया, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन आया. ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बाद क्यों,
क्योंकि क्या प्रोड्यूस करने थे, रिकॉम्बिनेंट प्रोड्यूस करने थे। रिकॉम्बिनेंट की वजह से क्या हुआ, वेरिएशन हुआ। वेरिएशन की वजह से क्या हुआ, वेरिएशन की वजह से इवोल्यूशन हुआ होगा। इवोल्यूशन में ही क्या हुआ होगा भाई, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। जो मोस्ट फिट है वो जो है सर्वाइव कर गया होगा। फॉर एग्जाम्पल अब जैसे तुम लोग, जैसे हम लोग कहते हैं कि आज के ज़माने में टेक्नोलॉजी बहुत इम्पोर्टेंट है। ऑब्वियसली टेक्नोलॉजी का बहुत ज़्यादा यूज़ है। ये तुम पढ़ रहे हो, किसकी वजह से पढ़ रहे हो, टेक्नोलॉजी की वजह से पढ़ रहे हो। अब जैसे जो जो पुराने लोग हैं वो लोग कहते हैं कि भाई मोबाइल नहीं यूज़ करना चाहिए, मोबाइल एकदम ख़त्म कर दो, या मोबाइल की वजह से ये हो गया। तो वो बहुत, अगर वो अपने दिमाग में चेंज नहीं लाएंगे कि भाई मोबाइल की भी इम्पोर्टेंस है कुछ, तो वो बहुत पीछे रह जाएंगे, यानी कि वो फिट नहीं बैठ पाएंगे सोसाइटी में। तो ये इम्पोर्टेंस है मोबाइल की। या आजकल अगर किसी को मोबाइल चलाना नहीं आता या लैपटॉप चलाना नहीं आता, तो वो सोसाइटी में फिट नहीं बैठ पाएगा। क्यों नहीं फिट बैठ पाएगा, क्योंकि भाई, क्योंकि इम्पोर्टेंस है भाई इसकी सोसाइटी में। आजकल टेक का ही ज़माना है, एआई का ही ज़माना है। तो वही चीज़ यहाँ पर है कि भाई तो कैसे वो फिट बैठेंगे भाई, अपने अंदर चेंज लाएंगे, अपने अंदर वेरिएशन लाएंगे। वेरिएशन कैसे लाएंगे भाई, इम्पोर्टेंस, इम्पोर्टेंस जब उनको पता चलेगा कि हाँ मोबाइल इम्पोर्टेंट है, तो वो अपना माइंडसेट भी चेंज करेंगे कि हमें भी मोबाइल यूज़ करना आना चाहिए। तो इस तरीके से वेरिएशन बहुत ज़रूरी है, यानी कि चेंजेस बहुत ज़रूरी है, अडेप्ट करना अपने आप को बहुत ज़रूरी है। अगर अडेप्ट नहीं कर पाएंगे तो बहुत पीछे रह जाएंगे, हम उस सोसाइटी के लिए फिट नहीं बैठ पाएंगे। सिमिलरली सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में भी रिकॉम्बिनेंट्स बने, वेरिएशन हुआ उसकी वजह से। वेरिएशन की वजह से क्या हुआ, इवोल्यूशन हुआ। इवोल्यूशन यानी कि जो सबसे फिट था वो सर्वाइव कर गया, नेचर ने सेलेक्ट किया फिटेस्ट वन को, एंड दैट विल सर्वाइव। बेसिकली यही इम्पोर्टेंस सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की भी है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से एडवांस ही इस वजह से कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो ऑफस्प्रिंग्स प्रोड्यूस होते हैं दे आर सिमिलर टू पेरेंट, तो कुछ उसमें वेरिएशन ही नहीं आ रहा है, कुछ वेरिएशन नहीं आ रहा है, तो क्या कैसे वो इवॉल्व करेंगे। सो कमिंग टू दिस, क्रोमोसोम नंबर ऑब्वियसली, अब यहाँ पे दे रखा है कि ह्यूमन बींग्स में 2N सेट जो है वो 46 है, और इसके गैमेट्स में कितना होगा, ऑब्वियसली 23 होगा। अब हाउस फ्लाई में क्रोमोसोम नंबर 12 है, यानी 2N जो है 12 है, तो N कितने हो गए, या इसके गैमेट्स में कितने हो गए, 6 हो गए। रैट में 42 है, तो इसके गैमेट्स में कितने हो गए, 21 हो गए। डॉग में एज यू कैन सी 78 क्रोमोसोम है 2N, तो इसके गैमेट्स में कितने हो गए, 39। कैट में 38 है, इसके गैमेट्स में कितने हो गए, 19। ड्रोसोफिला में 8 है, और इसके गैमेट्स में कितने हो गए, 4। नाउ दिस बेसिकली दिस इज अबाउट प्लांट्स। अब प्लांट्स में क्या है, फर्न्स, फर्न्स बेसिकली टेरिडोफाइट्स होते हैं, तो इसमें 126O है, इसके गैमेट में कितना हो गया, 630 हो गया। एप्पल में 34 है, इसके गैमेट्स में कितने हो गए, 17 हो गए। राइस में 24 है, इसके गैमेट में कितने हो गए, 12 हो गए। मेज में 2N नंबर जो है वो बेसिकली 20 है, या टोटल क्रोमोसोम 20 है, इसके गैमेट्स में कितने हो गए, 10 हो गए। पोटैटो में 48 है, इसके गैमेट में कितने हो गए, इसके गैमेट्स में बेसिकली 24 हो गए। बटरफ्लाइज में एनिमल दे दिया है, आई मीन इंसेक्ट दे दिया है। 380 है क्रोमोसोम टोटल, गैमेट में कितना हो गया, 190 हो गया। अनियन में 16 है, इसके गैमेट्स में कितना हो गया, 8 हो गया। हैप्लोपिकस गार्लिकस में जो है बेसिकली 4 है, और इसके गैमेट में कितना हो गया, 2 हो गया। यानी कि मियोसिस के बाद क्रोमोसोम नंबर जो है वो बेसिकली क्या होता है, हाफ हो जाता है। सो दीज आर सर्टेन क्वेश्चंस विच यू कैन आंसर वेरी इजिली आफ्टर studying this topic. There is 46 is diploid chromosome number in human being, then what is haploid number? Obviously haploid पूछ रहा है, 46 वो है, just half करना है, half कितना हो गया 46 का, 23।
इन राइस डिप्लॉयड क्रोमोसोम नंबर इज 24, हैप्लॉयड कितना हो गया 24/2, ऑब्वियसली आंसर विल बी 12। ये क्वेश्चन ऐसे हैं जिसमें ज्यादा दिमाग लगाने की भी जरूरत नहीं है। सेपरेशन ऑफ रिकॉम्बिनेंट क्रोमेटिड अकर्स इन, यानी अब यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे बेसिकली पूछ रहा है अगर यहाँ पे मानू मैं टीलोफेज हटा के मैं एनाफेज वन कर देती, अब ये थोड़ा कंफ्यूजिंग हो गया, ठीक है। अब क्वेश्चन में क्या देख रहा है, सेपरेशन ऑफ रिकॉम्बिनेंट क्रोमेटिड, तो क्रोमेटिड का सेपरेशन कब होता है, एनाफेज टू में होता है, क्योंकि एनाफेज में क्या था, होल क्रोमोसोम सेपरेट होता है, सो करेक्ट आंसर विल बी एनाफेज टू। सो थैंक यू, दिस वाज ऑल अबाउट टुडेज लेक्चर एंड वी हैव कंप्लीटेड दिस वेरी पर्टिकुलर चैप्टर सेल साइकिल एंड सेल डिवीजन। इफ यू हैव नॉट टू गॉन थ्रू अवर प्रीवियस वीडियोज प्लीज वॉच दैम एंड दीज वीडियोज विल बी वेरी हेल्पफुल एंड यू कैन ऑल्सो सॉल्व द प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन बाय वॉचिंग दीज वीडियोज। सो थैंक यू सो मच एंड इफ यू लाइक अवर कंटेंट देन यू कैन ऑल्सो ज्वाइन अवर ऑनलाइन एंड ऑफलाइन बैचेस। थैंक यू।